चकमाबाज पाक को चकमा। चकमे से चुंधिया गई नापाक आंखें। देश की नम आंखों के सैलाब में बहा पाकिस्तान। कैसे भारतीय वायुसेना ने पाकिस्तान की चाक चौबंद सेना को ठेंगा दिखाते हुए चकमा दिया, हम बताते हैं आपको। दरअसल हमने पाक को 4 चकमों के चक्रव्यूह में बुरी तरह फंसा लिया था, क्योंकि भारत ने तय कर लिया था पुलवामा में हुए हमले के बाद पाकिस्तान की पनाह में पनप रहे भेड़ियों को पकड़ना नहीं, कुचलना है, उनके चीथड़े चीथड़े उड़ाना है। और इसे अंजाम देने के लिए दिन चुना गया पुलवामा हमले की 13वीं का। और प्लेन में हमने सजाया 1000 किलो का बम और थमा दिया पाकिस्तान को। चकमा नंबर 1, वायुसेना ने आधुनिक जैमर की मदद से पाक राडार के सिग्नल जाम किए। चकमा नंबर 2, भारतीय वायुसेना ने एयर स्ट्राइक के लिए चुनिंदा रूट्स का इस्तेमाल किया। चकमा नंबर 3, बिना निगाह में आए बेहद कम ऊंचाई पर उड़ान भरने में मिराज 2000 की दक्षता। चकमा नंबर 4, 2300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से मिराज 2000 पाकिस्तान में घुसे और हमला करके पलक झपकते ही गायब हो गए। पुलवामा हमले के बाद भारत के तेवरों से तिलमिलाए पाकिस्तान के पीएम ने जब सेना को अलर्ट मोड में रखे जाने का फरमान सुनाया हो, इस बीच पाकिस्तान के सेना प्रमुख बाजवा नियंत्रण रेखा का दौरा करने लगे हो, तब हमने पाकिस्तान को उसकी औकात बताई है कि 40 के बदले 400। मियां पाकिस्तान।